बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शादोआबाद रखे। आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज हमने एक लगाया है जी पावर प्लग, उसको हमने कनेक्शन दिया है ये जी न्यूट्रल के कनेक्शन है। ये 3 सॉकेट हैं, तीनों के ऊपर वाली साइड पे न्यूट्रल, और ये एक बटन के ऊपर 3 सॉकेट हैं। और ये ऊपर वाली जो वायरिंग है, ये वाली जो तार है, ये है मेन फेज़ की। मेन फेज़ इधर से ये नीली तार के ज़रिए ये फेज़ चला गया, और एक टर्मिनल से दूसरे टर्मिनल की तरफ ये चला गया। और ये बड़े ही ये हमारा फ़ैन का कनेक्शन। और इस बटन जो साथ वाले 2 बटन हैं, उनके ऊपर लाइटें हो जाएंगी। ये बटन इन तीनों सॉकेटों का, और ये बटन, ये और ये बटन, ये दोनों लाइट के हैं। और ये जो बटन है ये स्टिमर का है। ये और ये 2 बटन लाइटों के हैं। और ये है पावर प्लग, इसको हमने हीटर के लिए इस्तेमाल करना है। और ये सॉकेट हीटर की वजह से जल जाती हैं, इसलिए हमने ये इस्तेमाल किया है। और ये है वायरिंग, अभी हम इसकी वायरिंग करेंगे। ये हमने फ़ैन की तार लगा दी है। फ़ैन की तार आपने पहले चेक कर लेनी है कौन सी फ़ैन की तार है। ये हमने मेन तार लगा दी अभी। ये देखें, ये टेस्टर ऑन हो गया। ये मेन तार थी इसकी। और फ़ैन की आपने तार जब चेक कर लेनी है, इस तरह आपने एक एक करके चेक कर लेना है मेन तार के ऊपर लगा के। और अभी हम न्यूट्रल की तार लगाएंगे। ये न्यूट्रल की तार लगा दी, हमें उसका पेज को टाइट कर देते हैं। ये देखें, हमारे पावर प्लग में लाइट आ चुकी है। इसी तरह हमने भी चेक करनी है कौन सी तार फ़ैन की है और कौन सी लाइटों की। हम एक एक करके चेक कर लेंगे। ये लाइट की तार है। लाइट की तार को हमने लगा दिया। आप ये देख सकते हैं लाइट भी ऑन हो चुकी है। और इसी तरह ये हमारे फ़ैन की तार है। फ़ैन की तार को बटन में, इसके डिमर में लगा देंगे। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो हमारी पसंद आई होगी। पसंद आए तो इसे लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त मिल सके। शुक्रिया।